एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है जोड़ों में से या घुटनों में से आवाज़ आना, जिसको हम क्लिकिंग नॉइज़ या टक टक की आवाज़ आना कहते हैं। जैसे कोई कहता है कि मैं ऐसे एल्बो सीधा करता हूँ तो यहाँ से टक की आवाज़ आती है, या जब घुटना हिलाता हूँ तो टक की आवाज़ आती है। तो इसका कारण क्या होता है? इसका कारण नॉर्मली तो सबसे जो कॉमन चीज़ है वो ये कि जो हमारे जोड़ होते हैं इसके अंदर जैसे हमारा घुटने का जॉइंट है, तो इस तरह के जो हमारे जोड़ होते हैं इसके अंदर छोटे छोटे गैस बबल्स होते हैं जो कि नाइट्रोजन के होते हैं। तो जब वो मूव करते हैं तो वो गैस जो है रिलीज होती है, तो उसकी वजह से आवाज़ होती है। दूसरा, कभी कभी कुछ मसल्स होती हैं जो जैसे घुटने के पास से ऐसे जा रही हैं, तो जब घुटने का मूवमेंट होता है तो वो मसल किसी भी बोनी प्रोमिनेंस पे हिलती है या वहाँ से स्नैप होती है, जिसको हम स्नैपिंग कहते हैं, तो वो भी आवाज़ कर सकता है। या फिर तीसरी चीज़, जैसे एक प्लाइका नाम की चीज़ होती है घुटने में, कभी कभी जब उसकी वजह से भी हमें आवाज़ हो सकती है। या चौथी चीज़ की जैसे अर्थराइटिस हो जाता है, तो अगर जैसे किसी का नी कैप है या किसी का जॉइंट है उसमें छोटे छोटी बोनी ग्रोथ बन गई है, उसकी वजह से भी आवाज़ें हो सकती हैं। नॉर्मली घुटने से या किसी भी जोड़ से आवाज़ आने से कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती। इसका मतलब ये भी नहीं है कि अगर किसी के जोड़ों में से ज़्यादा आवाज़ आती है तो बाद में उसको अर्थराइटिस होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। और नॉर्मली आवाज़ आना एक बहुत ही कॉमन चीज़ है, ये कोई बीमारी नहीं है, इसके लिए कोई दवाई की ज़रूरत नहीं है। किसी किसी के घुटनों से अगर बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही हो हो सकता है कि उसको अच्छे से वार्म अप करना चाहिए। अच्छे से अगर आप वार्म अप करें, अपनी मसल्स की एक्सरसाइज करें, स्ट्रेंथन करें, तो ही उससे ज़्यादातर जो है आवाज़ें वो ठीक हो जाती हैं। इसके सिवा अगर आप एक्सट्रीम्स ऑफ फ्लेक्शन में, जैसे अगर आप घुटने को बहुत ज़्यादा मोड़ रहे हैं अपने, तब आवाज़ आ रही है, अगर सिर्फ उसी सिचुएशन में आवाज़ आ रही है तो चिंता मत करें। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा मोड़ने वाली एक्सरसाइज में आपको दर्द भी हो रहा है तो उसको ना करें, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा उसको मोड़ेंगे और उसमें आवाज़ आएगी तो इसका मतलब ये है कि अंदर जो है स्ट्रेस ज़्यादा पड़ रहा है। इसके सिवा अगर पैर में या घुटने में या किसी भी जोड़ में किसी तरह की सूजन या दर्द नहीं है, सिर्फ आवाज़ आ रही है, तो बिल्कुल उसकी चिंता मत करें। एक नॉर्मल अच्छे सप्लीमेंट्स आप लें जो भी आप जॉइंट्स के लिए लेते हैं, जैसे कैल्शियम, विटामिन डी, कोई भी कार्टिलेज प्रोटेक्टिंग सब्सटेंस अगर आप लेते हैं वो भी अच्छी बात है। तो बस ये चीज़ें लें, इन्हीं से आपके घुटने या कोई भी जॉइंट की हेल्थ बनी रहेगी। और आवाज़ आना एक बहुत ही नॉर्मल चीज़ है, उससे घबराएं नहीं। थैंक यू। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।